कुंभकर्णी झोपेत असलेल्या सार्वजनिक बांधकाम विभाग रेल्वे प्रशासन व सामान्य प्रशासनाला जागा करण्यासाठी शिवसेना शहर प्रमुख अधिवक्ता विद्याधर मातने यांच्या मार्गदर्शनाखाली पुलगाव आरवी मार्गावर अपूर्ण बांधकाम केलेल्या उड्डाणपूल जवळ एक मार्च दोन हजार एकवीस रोजी धरणे आंदोलन करण्यात आले मागील सात वर्षापूर्वी येथील उड्डाण पुलाचे बांधकाम सुरू झाले होते दोन्ही बाजूला पिलर सुद्धा बनवण्यात आले मात्र उड्डाण पूल बनला नाही या परिसरातील राहणाऱ्या निवासी लोकांना या कामामुळे सतत त्रास सहन करावा लागत असून वाहनाच्या आवागमनामुळे उडणारी धूळ मातीमुळे श्वास घेणे सुद्धा कठीण होत आहे परंतु प्रशासनाला यांच्याशी काही घेणे देणे नाही हे चित्र आजपर्यंत पाहाव्यास मिळत आहे उलगाव येथील जनप्रतिनिधी आमदार खासदार यांना सुद्धा ही स्थिती माहीत असून आजपर्यंत याकडे त्यांनी कधीही लक्ष दिले नसून आज आंदोलनाची ही वेळ आली आहे से मत अधिवक्ता विद्याधर माथनी यांनी व्यक्त के लिए देखिए केंद्र सरकार ने ये जो आरोपी का काम है एक अक्टूबर 2016 से किया शुरू किया है और ये चार साल में ये जुने का परिसर का पूरा रास्ता खोदकर और ये काम बंद रखकर लोगों को केंद्र सरकार के, के द्वारा ये नई परेशानी पैदा कर दी गई है आज यहाँ पर अपन जूने पुलगांव में देखेंगे तो यहाँ पर सभी घरों के घरों में ये खुद सड़क के कारण जो धूल जमा होती है उसके कारण इनके स्वास्थ्य के ऊपर परिणाम पड़ रहा है श्वसन क्रिया पर भी परिणाम पड़ रहा है ऐसी स्थिति में बीएनसी पीडब्ल्यूडी डी डिपार्टमेंट पुलगांव इन्होंने ध्यान देकर इस रास्ते का डाबरीगण करने चाहिए यह हमारी पहली मांगनी है क्योंकि हो सकता है इसको छह महीने बोला गया है इसको बारह महीने भी लग सकते हैं ऐसी स्थिति में यह यह काम सालों साल चल सकता है तब तक क्या ये जुने पुलगांव के लोग और यहाँ के आने जाने वाले लोग ये खुदे हुए रस्तों के कारण अपनी जान गवा देंगे ऐसा मेरा कहना है और इसलिए आज शिवसेना शहर पुलगांव की ओर से मेरे साथ ही आशीष कुमार पांडे महेंद्र कुमार मारकंड प्रकाश भाऊ कोड़नकर युवा सेना के किरण भाऊ मलमकर और इन सारी जनता ने मिलकर हमने यहाँ पर यह एक चक्का जाम का छोटा सा आंदोलन आज कोरोना प्रादुर्भाव होने के बावजूद भी हमने यहाँ पर किया है येथील खराब रस्ते दुरुस्ती करून उड्डाण पुलाचे बांधकाम त्वरित सुरू करण्याची मागणी करण्यात आली आहे या प्रसंगी माजी जिल्हा उपप्रमुख आशिष पांडे नरेश ठाकूर महेश मारकड किरण मालमकर प्रवीण झटाडे सुरेश तरोणे प्रशांत कोमलकर पुष्पा काळे आदी सह अनेक शिवसैनिक उपस्थित होते मन्नाची इतकी धूल आती की घर के अंदर पूरा धूल राहता बर्तनो पे धूल कपडो पे धूल सामान पे धूल पूरे घर मे धूली धूल राहती जिससे हमारे को साथ मुश्किल होता बैठ नहीं सकते हम जल्दी, जल्दी से जल्द पूरे शहर में दामरीकरण हुआ रोड बना चौड़ा लेकिन यहाँ पर कुछ भी नहीं है गड्ढे है बच्चे नहीं निकल सकते बाहर खेलने के लिए यहाँ कम से कम पहले सड़क का काम तो करो बन रहा से नहीं बना है उसको भी बनाना चाहिए कम से कम, कम ये दाम्रीकरण पहले होना चाहिए अश्विन शाहगाव